करनी, यू हैव टू यूटिलाइज योर वर्किंग कैपिटल एफिशिएंटली, राइट? ऑल द एक्टिविटी रेशियोज आर फॉर द पर्पस ऑफ जजिंग द एफिशिएंसी ऑफ द कंपनी, राइट? एंड सेम इज गोइंग टू बी विद आवर वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो. विद व्हाट फ्रीक्वेंसी और विद व्हाट स्पीड और विद व्हाट एफिशिएंसी यू आर यूजिंग योर वर्किंग कैपिटल इन योर कंसर्न. लेट मी रीड फ्रॉम योर बुक हाउ ही हैज डिफाइंड इट इन योर बुक. After trade payable turnover ratio, on page number 4.61, we have working capital turnover ratio, right? Open that page. So first, hamesha pehli line wohi likhta hai. It establishes the relationship between, bolo, between working capital and revenue from operation. Maine bola na, first priority wo revenue from operation ko dega. Aage jaake jab wo numerical karega aur niche formula bhi dekh lo. Formula mein aur dal ke likha hai. Either he takes revenue from operation as numerator first. Priority is for revenue from operation. If it is not possible to calculate it in the question, you can take cost of revenue from operation. So revenue from operation ka meaning aapko pata hai? Tell, what is the meaning of revenue from operation? Agle paragraph mein uska meaning bata raha hai. Net sales. So he is saying it is a revenue earned by the company from its operating activities, means from its operations. First paragraph ki second line dekho. It shows the number of time a unit of rupee invested in the working capital produces sale. Very good line he has wrote here. Kehta hai ye kyun calculate ki jati hai aur ye working capital turnover ratio hume kya batati hai? Har wo ek rupya jo maine working capital mein invest kiya hai, wo kaise meri help karta hai sale ko karne mein? How a rupee spent in working capital helps me to produce sale. This line you have to underline. That is a highlighting line. He can put this line and he can ask you which ratio determines so. Means meri working capital ki single penny bhi waste nahi honi chahiye. Mere ko utni hi working capital apne paas rakhni hai jitni mere ko required hai. Aage chalte hain. Okay. Second paragraph ki second line dekho. What is the meaning of revenue producing activities? For example, you are running a trading concern. What is the meaning of trading concern? बना बनाया सामान आप खरीदते हो और उसे आगे बेचते हो, ठीक है? तो सामान बेचने से जो भी आपकी सेल होगी वो आपकी क्या है? रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है. वन पर्सन इज रनिंग द बिजनेस ऑफ बाइंग एंड या परचेज एंड सेल ऑफ ओल्ड कार्स. उसका रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन क्या है? जितनी कारें उसकी बिकेंगी वो उसका क्या है? रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है, ठीक है ना? तो जिस बिजनेस में आप एंगेज हैं उस बिजनेस एक्टिविटी से जो भी आपको इनकम होती है उसे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कहते हैं. इसने कुछ लिखा है. It includes net sales and commission, etc., for non-finance company, and interest earned, dividend, profit on sale of securities in case of finance company. फिर से एक confusion. Shut up.
Profit on sale of old investment, all will be your revenue from operation. So nature of revenue from operation varies from business to business. Formula dekh lo. If the amount of revenue from operation is not given, star banao. Agar question mein wo nahi hai, to kya numerator hoga? What is to be taken as a numerator? Second option, cost of revenue from operation. So aapko aata hai formula cost of revenue from operation tha? Opening inventory pehle din se kar rahe hain. Plus bolo. नेट परचेसेस प्लस बोलो डायरेक्ट एक्सपेंसेस माइनस क्लोजिंग इन्वेंट्री राइट सो लाइक दैट वे यू विल बी कैलकुलेटिंग योर कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन ऑलरेडी डिस्कस सो मेनी टाइम्स इन डिफरेंट फॉर्मूलास ओपनिंग इन्वेंट्री प्लस नेट परचेसेस प्लस डायरेक्ट एक्सपेंसेस माइनस क्लोजिंग इन्वेंट्री इज इक्वल टू कैन यू टेल मी एनी अदर फॉर्मूला ऑफ कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन वो भी किया हुआ है एनी अदर फॉर्मूला Good, good. Revenue from operation minus GP is equal to cost of revenue from operation. मान लो question में opening और closing inventory नहीं है, यहाँ purchases ही नहीं है question में, so you can't apply this formula. In that case, revenue from operation is given and GP की percentage दे रखी होगी. दोनों के difference को cost of revenue from operation कहेंगे. आपको दोनों formulas पता होने चाहिए. Anytime, any information can be used to find out the missing values, right? Then he wrote the formula. It is always expressed in terms of times. ठीक है सारी turnover ratios daily I repeat T for turnover, T for time. All the turnover ratios are always being expressed in times, right? Objective and significance. अभी मैं बोल के हटी. What is the objective and significance? Yes, tell me the objective and significance of this ratio. So am I audible now, Vanshika, Rasika? Yes. Why this ratio is being calculated? To judge the efficiency of utilization of working capital. Are you properly utilizing it or not? Higher the ratio, better will be the efficiency of the concern. Lower the ratio, concern is inefficient in the utilization of working capital. Let me read it. The objective of computing the ratio is to ascertain whether or not working capital has been effectively used in generating revenue. मतलब अगर इसका आंसर 9 टाइम्स आता है तो साल में 9 बार आप अपनी वर्किंग कैपिटल की हेल्प से सेल प्रोड्यूस करते हैं ठीक है हायर द रेशियो बेटर विल बी द एफिशिएंसी ऑफ कंसर्न टू प्रोड्यूस द रेवेन्यू असेसमेंट ऑफ इफेक्टिव यूटिलाइजेशन कैन बी मेड कंपेयरिंग इट विद द पास्ट डाटा और विद कंपेरेबल एंटरप्राइज और विद द इंडस्ट्री स्टैंडर्ड कहता अब कैसे पता चलेगा कि आप कहां पे स्टैंड करते हो आप अपने कॉम्पिटिटर्स की वर्किंग कैपिटल रेशियो के साथ कंपेयर कर लो आप अपनी प्रीवियस ईयर्स की वर्किंग कैपिटल रेशियो के साथ अपने आप को कंपेयर करो मींस लास्ट ईयर फॉर एग्जांपल योर वर्किंग कैपिटल रेशियो वाज 3 टाइम्स नाउ इट इंक्रीज टू 5 टाइम्स इट मींस यू आर इंप्रूविंग योर एफिशिएंसी हैज बीन इंप्रूव्ड आपके कॉम्पिटिटर की वर्किंग कैपिटल रेशियो 2 टाइम्स है एंड यू आर प्रोड्यूसिंग 4 टाइम्स इट मींस अगेन यू आर एट अ बेटर पोजीशन हायर द वर्किंग कैपिटल रेशियो दैट विल बी गुड देखो ये लिखा नीचे अलग फॉन्ट में A high ratio shows efficient use of working capital, whereas low ratio shows its inefficient use. Means पैसे की wastage हो रही है. जितना working capital रख के बैठे हो ना उसके मुकाबले में क्या नहीं हो रहा? Sale नहीं हो. ठीक है. It means कि working capital का denominator का कम होना और revenue का ज्यादा होना will produce a high ratio ना. ठीक है. Means numerator ज्यादा होना चाहिए और denominator कम होना चाहिए. यही है ना relation. आगे क्या लिखा? Higher the ratio, better it is. But a very high ratio indicates overtrading. वो पुराना inventory turnover वाला. अगर बहुत ज़्यादा ratio हो जाती है, it means कि आपने overtrading कर रखी है. Overtrading means unnecessarily आपने पैसा current assets में block करके रखा है. You should not do like this. High, very, very high मतलब 11 times आ रहा है, 12 times आ रहा है. That shows overtrading.
the working capital being inadequate for the scale of operation. What is the meaning of over trading or ek line likhi hai, working capital being inadequate for the scale of operation. Business large scale ke upar operate ho raha hai, lekin working capital uske mukable mein bahut kam hai. That is over trading. Like you are expanding your business, means sale bahut zyada hai, sale 6 crore hai, working capital 50 lakh hai, you can imagine. सेल कैसे ज्यादा होगी? क्यों क्यों नहीं हो सकती सेल ज्यादा? एडवर्टाइजमेंट के ऊपर ज्यादा स्पेंड किया, सेल ज्यादा हो गई, एक्सपेक्टेशन से ज्यादा हो गई, नहीं हो सकता? हो सकता है. और जब मैं बात ही एक्सेप्शनल केस की करती हूँ तो इट इज गोइंग टू अकर ओनली इन रेयर सर्कमस्टांसेस, नॉट नॉर्मल. इट इज नॉट गोइंग टू बी अ नॉर्मल सिचुएशन, इट विल बी हैपनिंग इन रेयर सर्कमस्टांसेस. ठीक है, बहुत कम बार ऐसा होगा. I'm reciting an example. For example, revenue from operation is 1 crore. नहीं, मैंने बोला 6 crore. And working capital is only 50 lakh. You can see the relation. ठीक है ना? 50 lakh और ऊपर 12 time है, 12 times it's very high. Working capital में उतना पैसा ही नहीं invest किया जितनी sale करे बैठे हो. हो सकता है credit sale करी हो, बेन था. हमें क्या लेना देना? मैंने कौन सा यहाँ पे cash और credit को differentiate करना है? ठीक है? तो मैंने क्रेडिट सेल और कैश सेल दोनों का टोटल लेना है ना ऊपर. तो दैट इज 6 crore विद मी एंड वर्किंग कैपिटल इज ओनली 50 lakh. इट मींस कि ओवर ट्रेडिंग है. डन, आगे चलते हैं. बदले में वर्किंग कैपिटल उतनी नहीं है. अच्छा, ओके. एक चीज उसने और बताई, दोनों का डिफरेंस है. फर्स्ट रेशियो आईटीआर थी, टर्नओवर रेशियो में फर्स्ट रेशियो आईटीआर थी. आईटीआर भी तो यही बताती थी, एफिशिएंसी विद व्हिच द इन्वेंटरी इज बीइंग kept by the concern or inventories being converted into sale. Inventories being converted into sale. क्योंकि वहां पे भी revenue from operation या cost of revenue from operation numerator लेते थे. Mind it. कहता अगर मैं ITR और working capital turnover ratio का comparison करूँ ना, तो working capital ratio is better than ITR. Why? क्योंकि ITR में only one current asset is being judged और यहाँ पे working capital में सारे current assets की judgment हो रही है. Because working capital is the difference of current assets and current liabilities. This question he can ask. Last paragraph is very very important. आज से पहले कभी भी theory मैं इतने detail में नहीं करवाती थी क्योंकि मेरे को लगता था practically आने, ठीक है, और theory वाइवे में पूछनी है, बच्चे आखिरी दिन भी पढ़ लेंगे तो चलेगा. Now I used to read a single line. I am not leaving a single line from the theory. ठीक है, चाहे मेरे पास time short है, but even then I am reading every line. So मेरे mind में भी नहीं था कि he can compare it with inventory turnover ratio. So this is a comparison between ITR and your WCTR. W means working, C means capital, TR means turnover ratio. Padho line. Working capital turnover ratio is considered to be better measure than ITR since it shows the efficiency or inefficiency in the use of working capital, not merely a part of it that is inventory. ITR में सिर्फ इन्वेंटरी की एफिशिएंसी जज की जाती थी और यहाँ पे ओवरऑल वर्किंग कैपिटल की एफिशिएंसी जज की जाती है, विच इज द ग्रैंड टोटल ऑफ योर करंट एसेट एंड द डिफरेंस ऑफ करंट एसेट्स एंड करंट लायबिलिटी. तो इट हैज अ वाइडर स्कोप, यू कैन से इट टेक्स इनटू कंसीडरेशन ऑल द करंट एसेट्स, राइट. अब एक बात और मेरी माइंड में रखना, जब मैं करंट रेशियो निकालती थी, इन करंट रेशियो व्हाट आई वाज एक्सक्लूडिंग, करंट एसेट्स व्हाट आई वाज एक्सक्लूडिंग, बिल्कुल ठीक. अब वर्किंग कैपिटल में भी तो करंट एसेट आना, करंट एसेट माइनस करंट लायबिलिटी, यहां पे लूज टूल्स और स्पेयर पार्ट्स एक्सक्लूड नहीं होंगे, माइंड इट. ठीक है, इस फॉर्मूला में भी तो करंट एसेट वर्ड यूज होगा, बट हियर बाय लूज टूल्स एंड स्पेयर पार्ट्स आर टू बी इंक्लूडेड इन योर करंट एसेट. इट इज ओनली योर करंट रेशियो वेयर बाय यू आर नॉट इंक्लूडिंग योर लूज टूल्स एंड स्पेयर पार्ट्स इन योर करंट एसेट. ये क्वेश्चन ऐसा आएगा, आई जस्ट वॉन्ट टू डिस्कस दैट क्वेश्चन ओनली. ओके, चार इलस्ट्रेशन ही तो है. 93 छोड़ दो, छोड़ दो मतलब आप खुद करोगे, और उसके बाद 94th is also very easy, you can do yourself. मैं 95th and 96th करवाती हूँ. 95th and 96th देखिए, formula will remain on the board. Either revenue from, you will tell me what can be the numerator. The information given in the question will tell you what numerator you will be taking. This is 95th illustration. So working capital he himself is giving me numerator. हमें खुद निकालना पड़ेगा, denominator वो खुद दे रहे. पहला वर्ड ही क्या है, वर्किंग कैपिटल. तो वर्किंग कैपिटल डिनोमिनेटर लिख लूं, 2,50,000. मैंने क्या बोला, पहली प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए,
तो कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन इज गिवन, अगर उसमें जीपी ऐड कर दूंगी तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आ जाएगा। चलिए जी, कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन CORFO, डन, दैट इज गिवन 10 लाख प्लस जीपी, जीपी 20% ऑन सेल है, समय बताओ कैसे निकालो, जीपी 20% ऑन सेल है, किसका 20% करूं, बस इतना ही तो है, किसका करूं 20% किसका करूं, वेरी गुड, 10 लाख क्या है कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है, ये तो कहता जीपी सेल का निकाल, उसने लिखा जीपी ऑन कॉस्ट, यस, वहां पे मैं नहीं बताने वाली होंगी, ठीक है, सो सेल इज टू बी टेकन एज 100, प्रॉफिट इज 20, कॉस्ट इज 80, रिवर्स जाना, अब क्या करूंगी, अब बताओ 10 लाख और 20 से तो मल्टीप्लाई करूंगी लेकिन 100 से डिवाइड नहीं, 80 से, बिकॉज कॉस्ट इज 80, बैकवर्ड चलना होता है, कॉस्ट प्लस प्रॉफिट इज इक्वल टू सेल ना, सो वंस आई अज्यूम सेल इज इक्वल टू 100, 20 क्या है प्रॉफिट, ऑब्वियस है कॉस्ट कितनी होगी, 100 माइनस 20, उलट गई हूं मैं, बैकवर्ड करवाती हूं ना मैं, ये सीपी, दिस इज पी, दिस इज एसपी, तो एसपी ऑलरेडी विद मी इज 100, एम आई क्लियर टू एवरीवन, सो दिस इज 1/4 रिलेशन, कितना 250, 12.5 लाख कैंसल होता है साल में 5 बार, 5 times, एनी डाउट टू एनीवन, क्लियर है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू रीड द क्वेश्चन केयरफुली ऑन विच ही इज गिविंग मी जीपी, सो दिस टाइम ही वॉज गिविंग मी जीपी ऑन सेल, हैड ही बीन गिविंग और राइटिंग इट ऑन कॉस्ट तो फिर सम्यक वाज राइट 20 डिवाइडेड बाय 100 होना था, फिर तो कॉस्ट ही 100 है, लेकिन यहां पे उसने क्या बोला, इट इज ऑन सेल, सो सेल इज टू बी कंसीडर्ड एज 100 इन दिस केस, ठीक है मोहित, क्लियर है, चलो आगे 96 देखिए, सी 96 एवरीवन, वंस अगेन फॉर्मूला विल बी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन डिवाइडेड बाय वर्किंग कैपिटल, एंड वर्किंग कैपिटल इज द डिफरेंस ऑफ योर करंट एसेट्स एंड करंट लायबिलिटीज, so let's go ahead with 96 illustration, right, WCTR which is equal to revenue from operation RFO divided by WC, baki sari turnover ratio mein average nikali hai, like ITR mein average inventory nikali thi, trade receivable turnover ratio mein average trade receivable nikala tha, ट्रेड पेबल टर्नओवर रेशियो में एवरेज ट्रेड पेबल निकाला था, यहां पे एवरेज पॉसिबल नहीं होता क्योंकि कहीं पे भी वो मेरे को ओपनिंग करंट एसेट और ओपनिंग करंट लायबिलिटीज वगैरह नहीं देता, ओनली वन इंफॉर्मेशन ही गिव्स मी, सो इट इज नॉट गोइंग टू बी द एवरेज, पढ़ो जी, जीपी कुछ नहीं कहा तो जीपी इज ऑलवेज ऑन सेल, आई थिंक अगर खुद कुछ नहीं कहता प्रॉफिट हमेशा सेल के पीछे होता, कुछ नहीं लिखा 20% ऑन, देखो जरा क्वेश्चन में व्हाट विल यू अज्यूम, जीपी सिंपली लिखा 20%, जब खुद कुछ नहीं कहता इट इज ऑलवेज ऑन सेल माइंडेड, प्रॉफिट हमेशा सेल के पीछे होता, कॉस्ट होगी तो वो बोलेगा, ओके आसान हो गया, जीपी 4 लाख हमें दे रखा है, दिस 4 लाख इज बियॉन्ड 20, क्या निकालो, सेल निकाल लू 100 से मल्टीप्लाई करके, बिकॉज इट इज ऑन सेल, ठीक है कितने पे जाएगा 5, देखो सेल 20 लाख है, 24 लिया इसने, क्या है जीपी ऑन कॉस्ट है, लिखा है इसने कोई हिंट लिखा, कहां पे लिखा रेट ऑफ, ओके जीपी ऑन कॉस्ट, ऑन कॉस्ट आई जस्ट मिस्ड ना, मान लो कॉस्ट ना लिखा होता तो ये फिर कॉस्ट आ गई, दिस आई कैलकुलेटेड, दिस इज नॉट सेल, दिस इज कॉस्ट भाई, इसे कॉस्ट बोल देते हैं, जीपी इसमें ऐड करो तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन नहीं आ जाएगा, जीपी इज 4 लाख, Done, it is 24. क्या मैं सीधा कॉस्ट की जगह रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन निकाल सकती थी, यस निकाल सकती थी, 100 से मल्टीप्लाई ना करके 120 से मल्टीप्लाई कर लेती तो, ठीक है ना, बिकॉज सेल इन दिस केस इज 120, कॉस्ट इज 100, बोलो प्रॉफिट इज 20, तो सेल विल कम टू मी 120, डन, तो 3 से मल्टीप्लाई हो जाता, 20 कितने पे जाता, 6 पे, 24 लाख सीधा आ जाता, यहां पे वहां पे तो आपका माइंड किस तरह चलता है, एंड दैट यू विल लर्न विद प्रैक्टिस, उसी क्वेश्चन को मैंने मोल्ड कर दिया ना, ठीक है, तो कभी क्वेश्चन ऐसा आ जाए जीपी किस पे है, तो वहां पे मेरे को बुलाने मत बैठना कि मैम क्वेश्चन गलत है,
GP, when nothing is mentioned, it is always to be assumed on sale. So now the question is very easy. 24 lakh will be your revenue from operation divided by working capital, and working capital is the difference of your current assets and current liabilities. He says current assets are 12 lakh and current liabilities are 50%, matlab 6 lakh. So dono ka difference mein 6 lakh hua. 24 lakh ko formula mein put karo. 24 lakh divided by 6 lakh. So it comes to me 4 times. Done? Any doubt to anyone? Chalo ji aage. हाँ, 97th भी करवाती हूँ. कुछ हटके इन्फॉर्मेशन दी है, शेयर होल्डर फंड्स का क्या कर सकते हैं और क्यों दी है, हमें कंफ्यूज करने को तो नहीं दी. लेट्स सी 97th देखो. सी 97th इलस्ट्रेशन एवरीवन स्टूडेंट्स. हाँ, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन न्यूमिरेटर इज डायरेक्टली गिवन. I'm writing numerator, मेरे को revenue from operation ही तो चाहिए होता है. Working capital कैसे निकालूं? Okay. I have total assets in the question. मेरे को नहीं चाहिए total asset as such. मेरे को current asset चाहिए. Working capital is the difference of, बोलो, current assets minus current liability. So current asset he himself is giving me 5 lakh. कहीं पे मेरे को current liabilities मिल जाए तो मेरी working capital आ जाएगी. लेकिन उसने कुछ कहानी ऐसे बनाई है. बैलेंस शीट इक्वेशन लगाऊंगी भाई. टोटल एसेट इज इक्वल टू, बोलो, अच्छा टोटल लायबिलिटीज को एलैबोरेट करो. शेयर होल्डर फंड्स प्लस लॉन्ग टर्म डेट. लॉन्ग टर्म डेट इंक्लूड्स बॉरोइंग एंड प्रोविजन प्लस करंट लायबिलिटी. लॉन्ग टर्म डेट्स में दोनों चीजें आ गई ना, नॉन करंट लायबिलिटी प्लस प्रोविजन. मेरी मर्जी है, मैं जैसे मर्जी लिखूं, ठीक है. सो टोटल एसेट्स ही इज गिविंग मी 8 लाख. शेयर होल्डर फंड्स ही इज गिविंग मी 2 लाख. और लॉन्ग टर्म बॉरोइंग में ही इज कॉलिंग इट नॉन करंट लायबिलिटी, दैट इज 4 लाख. सो कांट यू कैलकुलेट करंट लायबिलिटी, दैट कम्स विद 2 लाख. घुमा फिरा के देखो कैसे क्वेश्चन बना दिया. शेयर होल्डर फंड्स की कहां जरूरत थी क्वेश्चन में, नॉन करंट लायबिलिटी की कहां क्वेश्चन में जरूरत थी, ठीक है. उसने इसे रिलेट कर दिया कि वन थिंग इज मिसिंग, करंट लायबिलिटी इज मिसिंग इन द क्वेश्चन, दैट कम्स टू मी 2 लाख. डन. सो 3 लाख इज योर वर्किंग कैपिटल. देखो आंसर 4 टाइम्स है. Any doubt to anyone? So again, I used balance sheet equation, and from day one, I am telling you balance sheet equation will be used so many times in the different questions. Okay. So now the time has come about the profitability ratios. And under profitability ratios, we have 5 subcategories. 5 subcategories. बहुत आसान. पांचों के पहले नाम लिखूंगी और formulas अभी लान हो जाएंगे. Profitability ratios. नाम से पता चलता है, दीज रेशियोज आर बीइंग कैलकुलेटेड टू जज द प्रॉफिटेबिलिटी पोजीशन ऑफ द कंसर्न. ये रेशियोज आपकी प्रॉफिटेबिलिटी पोजीशन को जज करने के लिए बनाई गई हैं. इसमें सबसे पहले थ्योरी बाद में पढ़ते हैं, पहले नाम देख लो. फर्स्ट इज, अभी मैं कह के हटी हूं, वी ऑलवेज कैलकुलेट प्रॉफिट बियॉन्ड सेल. सारी रेशियोज में सेल डिनोमिनेटर होना, पहले तो ये याद रखना. एंड ऑल दीज रेशियोज विल बी इन परसेंटेज. When all these ratios will be in percentage, तो हर एक को 100 से मल्टीप्लाई करना नहीं भूलेंगे. Profit is always in percentage, ठीक है. So that's why we will be multiplying it with what? 100. You tell me, what was the unit for the calculation of your liquidity ratio? Pure 2:1, 3:1. What was the unit for my solvency ratio? Pure. What was the unit for my activity ratio? Time. ठीक है. What is the unit? That is what. ठीक है. याद रहेगा. सबसे पहली रेशियो है जीपी रेशियो. वेरी इजी टू लर्न. जीपी निकालना सिखाया है. कितनी सारी रेशियोस में यूज हुआ है. जीपी डिवाइडेड बाय सेल इनटू 100. एनी डाउट टू एनीवन? सेल का दूसरा नाम बस खत्म. नहीं निकाल सकते क्या जीपी? कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दे रखा है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दे रखा है, दोनों के डिफरेंस को जीपी तो बोलेंगे. इन एनी वे ही कैन गिव मी द इन्फॉर्मेशन. वेरी इजी. नेक्स्ट एनपी. एनपी की फुल फॉर्म बोलो. यस, नेट प्रॉफिट. यहाँ पे दो बार दो चीजों का डाउट रहता है. नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स लूं कि आफ्टर टैक्स लूं? अगर क्वेश्चन में टैक्स की परसेंटेज दे रखी है तो वी विल ऑलवेज बी टेकिंग आफ्टर टैक्स. अगर टैक्स नहीं दे रखा तो आई विल बी टेकिंग न्यूमिरेटर एज योर बिफोर टैक्स. तो फॉर्मूला फिर से बना, एनपी डिवाइडेड बाय सेल्स इनटू 100. हाउ इजी इट इज? सेल का दूसरा नाम तो बड़ा वाला वर्जन लिख देंगे इसका, दैट इज व्हाट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन. थर्ड एंड फोर्थ रेशियो का आपस में कुछ लेना देना है. पहले थर्ड का नाम सुनिए.
ऑपरेटिंग रेशियो, और फोर्थ का नाम सुनिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो। इनका आपसी रिलेशन क्या है, दोनों का सम टोटल 100 के बराबर हो। ऑपरेटिंग रेशियो प्लस ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो को ऐड करें तो 100 के बराबर होता है। जैसे आपका मैथ्स की क्लास में प्रोबेबिलिटी वाले चैप्टर में होता था, हैपनिंग ऑफ एन इवेंट एंड नॉन हैपनिंग ऑफ द इवेंट वाज ऑलवेज इक्वल टू 1 ना। मान लो दोनों में से एक रेशियो ऑपरेटिंग रेशियो गिवन है, ये क्वेश्चन आ सकता है। ऑपरेटिंग रेशियो इज 85.2, दूसरी रेशियो कैन यू कैलकुलेट, यस दैट विल बी 14.8, 100 में से माइनस करके, क्योंकि दोनों का टोटल 100। ठीक है, याद रखना। ठीक, नाउ द क्वेश्चन अराइज़ेस, दोनों का नाम ऑपरेटिंग है, एक का नाम है ऑपरेटिंग रेशियो ओनली, मतलब इसमें कुछ वर्ड नहीं है, दूसरे का नाम ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो है। फॉर्मूलाज याद करेंगे पहले, हाउ द फॉर्मूला इज बीइंग फ्रेम्ड। जो अकेली ऑपरेटिंग रेशियो है उसका फॉर्मूला है ऑपरेटिंग रेशियो इज इक्वल टू, इतना तो डेड श्योर है कि डिनोमिनेटर में सेल ही आना, ठीक है, 100 से मल्टीप्लाई भी करना है क्योंकि सारी रेशियो में ऐसा ही हो रहा है। ऊपर हमने ऑपरेटिंग कॉस्ट लिखनी है भाई, ऑपरेटिंग कॉस्ट अपने बिजनेस के ऑपरेशंस को स्मूथली रन करने के लिए आपको क्या क्या खर्चा करना पड़ा उसे ऑपरेटिंग कॉस्ट कहते हैं। The amount being spent to run the operations of the company smoothly, that is named as operating cost. Now the question arises, क्या operating cost directly मेरे पास question में होगी? No. So operating cost is equal to, इसका एक formula है, COGS plus indirect expenses. कितना आसान formula है, COGS का formula नहीं आता क्या आपको? बोलो, ओपनिंग इन्वेंटरी प्लस परचेसेस प्लस डायरेक्ट एक्सपेंसेस माइनस क्लोजिंग स्टॉक, इट मींस कि डायरेक्ट एक्सपेंसेस इसमें आ गए, बाकी खर्चे रहे कौन से गए? इनडायरेक्ट, वो अलग से ऐड कर देंगे। फॉर एग्जांपल क्वेश्चन में अलग से आपको सैलरी दे रहा है, वी विल ऐड, क्वेश्चन में आपको रेंट दे रहा है, वी विल ऐड, क्वेश्चन में आपको सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस दे रहा है, वी विल ऐड, क्वेश्चन में आपको एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस दे रहा है, वी विल ऐड, बिकॉज ऑल दीज व्हाट आई कोटेड राइट नाउ दैट आर माय इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। हाउ इजी इट इज, ऑपरेटिंग कॉस्ट डिवाइडेड बाय revenue from operation. You know revenue from operation in itself is net sale. मान लो question में आपको revenue from operation देता है और sales return भी देता है, return minus मत करने बैठना, revenue from operation का मतलब ही net sale है, means already return minus हो चुकी। हाँ, अगर question में only sale word लिखता है और sales return अलग से देता है फिर minus करनी, it depends upon the terminology, otherwise question का answer गलत हो जाएगा। Only revenue from operation means, only sale means gross sale. You need to deduct the return out of it, right? पहले दोबारा बोलो, अकेला purchase है तो purchase return minus करनी है, अगर word net purchases लिखा है फिर return भी दे रखी है फिर minus नहीं करनी, ठीक है? So all the three formulas I think can be now retained with you. बोलो formula पहला, GP ratio is equal to from operation into 100, क्योंकि profitability is always in percentage. Net profit ratio बोलो, net profit divided by sale into what? 100. Then operating ratio means operating cost divided by sale into what? 100. Very easy to remember. ठीक है, बाकी दो formulas रह गए हैं, वो जब उनकी turn आएगी तब करेंगे, पहले तीनों ratios की examples करेंगे on Tuesday, right? In the fourth period we will revise your chapter principles of management.